अस्सलाम वालेकुम जी। तो आप कैसे हैं सब लोग? उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। आज मैं आपके लिए एक और न्यू प्रोडक्ट की ओपनिंग लेके आया हूं। आइए देखते हैं इसके अंदर क्या है। अच्छा जी, ये है एक लाइट जो कि बहुत ही खूबसूरत और बहुत ही ज़बरदस्त लाइट है, जिसको आप इस्तेमाल कर सकते हैं अपने किसी भी वीडियो शूट के लिए या फ़ोटो शूट के लिए। ये लाइट मैंने ऑनलाइन दराज से देख के मंगवाई थी। इसके बारे में मैं आपको बताता हूँ कि ये कैसी है और इसके क्या फ़ीचर्स हैं। पैकिंग इसकी आपको मिलती है इस तरह से। इसका बस जो डिलीवरी टाइम है वो थोड़ा सा ज़्यादा है, वो आपको मिलेगी तकरीबन अराउंड 20 टू 25 डेज़ के बाद। ये है वो लाइट। इसके अंदर सबसे अच्छी बात ये है कि ये आपको डिफरेंट कलर्स प्रोवाइड करती है। जैसे आप आरजीबी कलर्स अपनी बैकग्राउंड पे लेना चाह रहे हैं या कहीं पे भी, तो आप ये जो इसके जो फ्लिप्स हैं ये इनको आप चेंज करके आप डिफरेंट कलर्स लगाएंगे तो फिर आपको वो वाली लाइट आपको मिल जाएगी। इसको आप ऑन करके देखते हैं और आपके साथ शेयर करते हैं कि ये आपको एक्चुअल में कैसी नज़र आती है। अच्छा जी, ये आपके पास जो लाइट है इसके अंदर आपको ये एक ऑलरेडी इसके अंदर बिल्ट इन स्क्रू मिल जाता है, जो कि आप इजीली किसी भी ट्राइपॉड स्टैंड के ऊपर आप इसको लगा सकते हैं इस तरह से। इसके साथ आपको ये बटन मिलता है जिसके अंदर आप लाइट चेंज कर सकते हैं, लाइट की पोटेंसी ऊपर और नीचे कर सकते हैं। ये देखें, ये बहुत ही कमाल किस्म की लाइट है। इसमें अगर मैं इसको ये डाउन का बटन प्रेस करूँगा तो ये लाइट इसकी ये आपकी कम होती जाएगी। ये मैं इसके अंदर अप का बटन प्रेस करूँगा तो इसकी लाइट हाई हो जाएगी। इसके अलावा इसमें आपको ये 3 मोड्स मिल जाते हैं। एक आपको वार्म वाइट मिलता है, एक आपको इसमें ये वाइट कलर का मोड मिलता है और एक आपको इसके अंदर ये येलो कलर का मोड मिलता है। पॉज कर दो। तो जी, ये जो इसके साथ आपके साथ आपको आरजीबी ये आपको स्लॉट्स मिलती हैं, इसके कवर्स मिलते हैं। इसमें आप मेरे पीछे बैकग्राउंड पे देख ही रहे होंगे, आपको एक लाइट सा इफेक्ट ब्लू कलर का नज़र आ रहा है। एक्चुअली हम डेली लाइट में शूट कर रहे हैं तो इस टाइम जो है वो ज़्यादा आपको इतना नज़र नहीं है, लेकिन आप फिर भी गौर कर सकेंगे कि मेरी सीट के पीछे आपको एक ब्लू सा इफेक्ट नज़र आ रहा होगा, जो कि आपने अक्सर यूट्यूबर्स और टिकटॉकर्स की वीडियो के बैकग्राउंड में देखा होगा कि वो लोग बैकग्राउंड पे एक आरजीबी कलरिंग यूज़ कर रहे होते हैं डिफरेंट खूबसूरती के लिए और अपनी एम्बियंस को अच्छा बेहतर बनाने के लिए। वो चूँकि बहुत महंगी लाइट्स होती हैं, तो अभी अगर आप शुरू का स्टार्ट करना चाह रहे हैं अपना चैनल, तो आप ये लाइट जो है ये डेफिनेटली ट्राई करें। ये सस्ती भी है और ये आपका काम भी जो है अच्छे तरीके से पूरा कर देगी। इसको बाय करने के लिए जो दराज का लिंक है वो मैं अपनी डिस्क्रिप्शन में आपको पोस्ट कर दूंगा और वहाँ से आप जाके इसको बाय कर सकते हैं। बाकी इसकी लाइट की मैं आपको यहाँ पे रख के भी इसकी बाकी कलरिंग की लाइट्स भी जो है वो चेक करवा देता हूँ। ये देखें जी, ये भी मैंने इसके अंदर ये ब्लू जो था ये पेपर ऐड किया था। अब इसके अंदर आप अगर आप इसकी लाइट को चेंज करें और इसको आप वाइट में शिफ्ट कर दें, ये प्योर वाइट लाइट है। इसके अंदर अगर आप इसके अंदर आप लेट्स सपोज आप चाहते हैं कि आपको बैकग्राउंड में किसी और एरिया के अंदर आपको ग्रीन शेड चाहिए, तो आप ये इसमें ग्रीन पेपर ऐड करेंगे यहाँ से। ये इसमें यहाँ से आप इसको निकालेंगे, आप इसके ऊपर यहाँ पे इसको पेपर को रखेंगे और इसको आप इजीली यहाँ से साइड से स्लाइड कर सकते हैं अंदर। ये देखिए, ये बहुत ही आपको एक लाइट ग्रीनिश सा इफेक्ट प्रोवाइड करता है, जो कि आप अपनी बैकग्राउंड्स में या अपनी प्रोडक्ट्स के ऊपर शूट करने के लिए यूज़ कर सकते हैं। इसी तरह से आपको ये आपको रेड कलर का भी इफेक्ट प्रोवाइड कर सकता है अगर आप इसमें रेड स्लॉट एंटर करेंगे तो। ये देखें जी, ये देखें, ये रेड कलर का इफेक्ट आपको प्रोवाइड कर रहा है। लेट्स सपोज अगर आप किसी प्रोडक्ट का शूट करना चाह रहे हैं तो ये देखें, ये इसके ऊपर रेड इफेक्ट जो है ये बहुत ही प्यारा लगता है जब आप किसी प्रोडक्ट्स के ऊपर रेड कलर का इफेक्ट देते हैं। तो जी, उम्मीद है आपको ये वाली प्रोडक्ट हमारी पसंद आई होगी। तो अगर आप इसको बाय करना चाहते हैं तो मेरे डिस्क्रिप्शन में गिवन लिंक के ऊपर क्लिक करें और इसको आप इजीली दराज से बाय कर सकते हैं। मिलते हैं आपके साथ अगली वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।